नमस्कार दोस्तों, मैं सनी शर्मा फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल सनी नाथ पे। स्वागत करता हूँ सभी वर्णों का। आज मैं फिर से हाजिर हूँ कि नई जानकारी का छत पर किसी के भागने की आवाज़ आना, नेगेटिव शक्ति का घर पे वास होना, रात को छत पर किसी शक्ति का शोर मचाना, भागना अथवा धम धम की आवाज़ आना, ये नेगेटिव संकेत या पॉजिटिव संकेत है। दुनिया इसी में ही फंसी रह जाती है। अच्छा संकेत गुरुओं के द्वारा बताया जाता है। अच्छे संकेत के परिणाम आपकी साधना सिद्धि के अनुसार मिलते हैं। सर्वप्रथम निवेदन रहता है, चैनल पर फर्स्ट टाइम इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। 3 मेरा चैनल है गुरु गोरखनाथ शिव गोरक्षण होचल। बाकी की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन। इंटरनेट के दुनिया में कोई मेरा गुरु है, कोई चेला को गुरु नहीं है। किसी के जान से मत वसना, सभी धर्मों का आदर्श कर्म करते हुए व्यक्ति के दायरे को धर्म रखते मेरा काम सिर्फ आप लोगों को जानकारी देना। साधना सिद्धि गुरु सन्निधि में होनी। ज़्यादा जानकारी के लिए वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन है, स्क्रीन के ऊपर लिखे रहे sunnynathsharma.blogspot.com। याद रखना, इस पर आपको मंत्र तंत्र की क्रिया मिलेंगी, लिखित में मंत्र मिलते हैं, तब आप विजिट कर सकते हो। बाकी की सारी सर्विस पेड है। लाइव चैट में फ्री बात करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर लेना। छत पर किसी के भागने की आवाज़ आना, कौन करती है ये शक्ति? लोगों के साथ ये चीज़ होती है, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आती। आप लोगों का गुरु ना होने के कारण या फिर गुरुओं के पास समय नहीं होता है। लोग इन चीज़ों का, प्रश्नों का उत्तर जो है वो लोग इंटरनेट पे ढूंढते हैं, लेकिन ये प्रश्न का उत्तर उनको नहीं मिलता। अगर ऐसी चीज़ भी आपके साथ होती है, याद रखना आपके घर में किसी शक्ति का वास हो सकता है। अब ये कैसे जाने कि नेगेटिव है या पॉजिटिव है, ये आप इस वीडियो को पूरा देख लें। छत पर जरूरी नहीं है, जब आप किसी साधना सिद्धि में, अगर आप किसी दैविक शक्तियों का मंत्र का जप करते हो, खास कर ये कौन सी चीज़ें करती हैं, ये देवताओं के गण ऐसी चीज़ें करते हैं जब आप किसी चीज़ का आह्वान करते हो। लोग आजकल इंटरनेट से देख के वीर बेताल हो गई हैं, मसाणियों के गण हो गए हैं, या अथवा उनके अलावा अन्य प्रकार की साधना सिद्धियाँ करने के लिए लोग भटकते हैं। जब लोग यहाँ पर देख लेते हैं जिन भूत प्रेत इनकी जब साधना करते हैं, तब आपके साथ ये सारी चीज़ें होने की संभावना होती है। लेकिन इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको स्वप्न में आपको अगर ऐसी चीज़ आपके साथ स्वप्न में आपको जले कटे मुर्दे देखना, किसी चीज़ का बार बार आपके पीछे मारने को भागना, या किसी जानवर का बार बार, जैसे कभी भैंस हो गई, कभी बैल हो गया, कभी भालू हो गया, कभी शेर हो गया, बदल बदल की चीज़ें आपके स्वप्न में आके आपको पीछे पड़ती है, चाहे कुत्ते के रूप में आ जाती है, आपको खाने पड़ती हैं। कभी आपका कोई अंग डाल लिया, मुख में काट रही है, आपको आप छुड़वा रहे, छोड़ नहीं रहा, तो ये नेगेटिविटी के संकेत है। इसका मतलब आपके घर में किसी नेगेटिव चीज़ का वास है। 99% ऐसा कार्य जिन्नात खबीस यही करते हैं। उसके अलावा आपको बता दूं, बेताल होते हैं जो करते हैं। ये क्रियाएं किसी के द्वारा आपके घर में करी जाती है। जब आपके घर के नींव में कोई चीज़ गाड़ दी जाती है, जैसे नया घर बनता है, उसके नीचे जब किसी प्रकार का बंधन लगाया जाता है, चाहे वो शमशान की क्रिया चाहे किसी की, तब ये कार्य हो सकता है, तब ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। ऐसी चीज़ अगर आपके साथ होती है तो आप अपने घर में शुद्धिकरण करा सकते हो, हवन का अनुष्ठान करा सकते हो। हवन वैदिक पद्धति अथवा कड़वा और मीठा हवन दोनों होंगे, जिसमें आपके घर से भूत प्रेत बाधा को दूर करा जाता है, घर में बंधन लगाया जाता है, अथवा अच्छा दूसरा हवन करके आपके घर में देवी देवता को बैठाया जाता है। बाकी की सारी सर्विस पेड है।